सुबह सुबह 3D रंगीन जंगल में शांति थी। भालू मोटू पेड़ के नीचे खर्राटे ले रहा था। खुर्रर खुर्रर। बंदर चिंकी पेड़ पर बैठा मोबाइल जैसा पत्ता लेकर वीडियो बना रहा था। आज हम दिखाएंगे सोते हुए भालू का लाइव शो। अरे भालू तो उठ गया। शो शुरू। लेकिन उसका पैर फिसला। छपाक। स्वेट ड्रॉपलेट्स। पूरा पानी का तालाब उछल गया और सीधा मोटू के ऊपर गिरा। मोटू हड़बड़ाकर उठा। भूकंप, बारिश, एलियन अटैक। शेरू भागता हुआ आया। दहाड़ा, सब शांत रहो। सिर्फ गोलू का वाटर स्टंट। हाँ, देखा मेरा कमाल। मोटू बना जंगल का साइलेंट अलार्म, खुद भी भीगा, सबको भी जगा दिया। मोटू ने गुस्से में पानी झटका। छपाक, अब सब भीग गए। चारों दोस्त हंसते हंसते लोटपोट हो गए। सीख, मुसीबत नहीं, कभी कभी गड़बड़ भी हंसी की वजह बन जाती है। हाँ, देखो ये पागल बंदर।